यह देखो बच्चों, पार्ले जी बिस्किट। पार्ले जी बिस्किट को हिंदी में पार्ले जी बिस्कुट कहते हैं। ये मीठा और दूध के साथ खाने में अच्छा लगता है। ये देखो बच्चों, मरी गोल्ड बिस्किट। मरी गोल्ड बिस्किट को हिंदी में मैरी गोल्ड बिस्कुट कहते हैं। यह हल्का और कुरकुरा होता है। ये देखो बच्चों, गुड डे बिस्किट। गुड डे बिस्किट को हिंदी में गुड डे बिस्कुट कहते हैं। इसमें काजू और चॉकलेट के टुकड़े होते हैं। ये देखो बच्चों, बर्बन बिस्किट। बर्बन बिस्किट को हिंदी में बोरबॉन बिस्कुट कहते हैं। इसके बीच में चॉकलेट क्रीम भरी होती है। ये देखो बच्चों, ओरियो बिस्कुट। ओरियो बिस्किट को हिंदी में ओरियो बिस्कुट कहते हैं। ये क्रीम वाला चॉकलेट बिस्कुट है। ये देखो बच्चों, हाइड सीक बिस्किट। हाइड सीक बिस्किट को हिंदी में हाइड एंड सीक बिस्कुट कहते हैं। इसमें चॉकलेट चिप्स होते हैं। ये देखो बच्चों, क्रैक जैक बिस्किट। क्रैक जैक बिस्किट को हिंदी में क्रैक जैक बिस्कुट कहते हैं। ये मीठा और नमकीन दोनों स्वाद देता है। ये देखो बच्चों, मोनाको बिस्किट। मोनाको बिस्किट को हिंदी में मोनाको बिस्कुट कहते हैं। यह नमकीन और कुरकुरा होता है। ये देखो बच्चों, जिम जैम बिस्किट। जिम जैम बिस्किट को हिंदी में जिम जैम बिस्कुट कहते हैं। इसके बीच में जैम भरा होता है। ये देखो बच्चों, मिल्क बिकिस बिस्किट। मिल्क बिकिस बिस्किट को हिंदी में मिल्क बिकिस बिस्कुट कहते हैं। ये दूध के स्वाद वाला बिस्कुट है। ये देखो बच्चों, ट्रीट बिस्किट। ट्रीट बिस्किट को हिंदी में ट्रीट बिस्कुट कहते हैं। इसके अंदर अलग अलग फ्लेवर की क्रीम होती है। ये देखो बच्चों, टाइगर बिस्किट। टाइगर बिस्किट को हिंदी में टाइगर बिस्कुट कहते हैं। ये बच्चों में बहुत लोकप्रिय है। ये देखो बच्चों, 50-50 बिस्किट। 50-50 बिस्किट को हिंदी में 50-50 बिस्कुट कहते हैं। ये मीठा और नमकीन दोनों होता है। ये देखो बच्चों, लिटिल हार्ट्स बिस्किट। लिटिल हार्ट्स बिस्किट को हिंदी में लिटिल हार्ट्स बिस्कुट कहते हैं। ये दिल के आकार का मीठा बिस्कुट है। ये देखो बच्चों, डार्क फैंटेसी बिस्किट। डार्क फैंटेसी बिस्किट को हिंदी में डार्क फैंटेसी बिस्कुट कहते हैं। इसके अंदर चॉकलेट भरी होती है। ये देखो बच्चों, टॉप बिस्किट। टॉप बिस्किट को हिंदी में टॉप बिस्कुट कहते हैं। ये सादा और हल्का मीठा होता है। ये देखो बच्चों, मिल्क शक्ति बिस्किट। मिल्क शक्ति बिस्किट को हिंदी में मिल्क शक्ति बिस्कुट कहते हैं। ये दूध से बना पौष्टिक बिस्कुट है। ये देखो बच्चों, डाइजेस्टिव बिस्किट। डाइजेस्टिव बिस्किट को हिंदी में डाइजेस्टिव बिस्कुट कहते हैं। ये फाइबर से भरपूर होता है। ये देखो बच्चों, नाइस टाइम बिस्किट। नाइस टाइम बिस्किट को हिंदी में नाइस टाइम बिस्कुट कहते हैं। इस पर चीनी की परत होती है। ये देखो बच्चों, क्रीम फीस्ट बिस्किट। क्रीम फीस्ट बिस्किट को हिंदी में क्रीम फिस्ट बिस्कुट कहते हैं। ये अलग अलग फ्लेवर में मिलता है। बच्चों, आज हमने 20 बिस्किट्स के नाम सीखे। वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब करें।